नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे टी का उच्चारण कब टा होता है और कब चा होता है और कब शा होता है। क्योंकि दोस्तों कुछ शब्दों में टी का उच्चारण टा होता है और कुछ शब्दों में टी का उच्चारण चा होता है और कुछ शब्दों में टी का उच्चारण शा होता है। दोस्तों अगर आप समझना चाहते हो टी का उच्चारण कब टा होता है और कब चा होता है और कब शा होता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैंने टी के उच्चारण के रूल बताए जिनको आप आसानी से याद करके टी का सही उच्चारण करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हो टी का सही उच्चारण करना तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अब समझिए लेटर टी पढ़ने के नियम। दोस्तों टी का प्रमुख उच्चारण टा होता है, जैसे टॉल, टेस्ट, टाइम, रेट, मस्ट, काट। दोस्तों इन सभी शब्दों में टी आया है और टी का उच्चारण टा हुआ है। दोस्तों इसका अगला नियम है, जब टी के बाद यू आर ई या यू ए हो तब टी का उच्चारण चा होता है, जैसे फ्यूचर, पिक्चर, एक्चुअल, म्यूचुअल। दोस्तों इन शब्दों में टी के बाद यू आर आया है इसलिए टी का उच्चारण चा हुआ है और इन शब्दों में टी के बाद यू ए आया है इसलिए टी का उच्चारण चा हुआ है। अगला नियम है, जब एस के बाद टी आई ओ एन हो तब टी का उच्चारण चा होता है, जैसे क्वेश्चन। क्वेश्चन शब्द में एस के बाद टी आई ओ एन आया है इसलिए यहाँ पर टी का उच्चारण चा हुआ है, इसलिए इसे क्वेश्चन पढ़ा जाता है। दोस्तों चौथा नियम है, जब शब्द के अंत में टी आई ओ एन या टी आई ओ यू एस या टी आई ए एल या टी आई ई एन टी हो तब टी का उच्चारण शा होता है, जैसे नेशन। नेशन शब्द के अंत में टी आई ओ एन आया है और यहाँ पर टी का उच्चारण शा हुआ है इसलिए इसे नेशन पढ़ते हैं। इसी तरह से कॉशस। कॉशस शब्द के अंत में टी आई ओ यू एस आया है और यहाँ पर टी का उच्चारण शा हुआ है इसलिए इसे कॉशस पढ़ते हैं। इसी तरह से पार्सल। पार्सल शब्द के अंत में टी आई ए एल आया है इसलिए यहाँ पर टी का उच्चारण शा हुआ है इसलिए इसे पार्सल पढ़ा जाता है। इसी तरह से क्वोशंट। क्वोशंट शब्द के अंत में टी आई ई एन टी आया है इसलिए यहाँ पर टी का उच्चारण शा हुआ है इसलिए इसे क्वोशंट पढ़ा जाता है।